एक छोटे से गांव में एक प्यारी सी चिड़िया रहती थी जिसका नाम चिंटू था। चिंटू हमेशा अपने दोस्तों के साथ उड़ती, पेड़ों पर कूदती और गाती रहती थी। एक दिन चिंटू ने देखा कि गांव के पास एक बड़ा पेड़ गिरा है और उसके नीचे एक बच्चा फंसा गया है। चिंटू ने सोचा मुझे उसकी मदद करनी चाहिए। चिंटू उड़कर गांव के सभी पक्षियों को बुलाने गई। कबूतर, तोता और छोटी-छोटी चिड़िया सब आ गए। सभी ने मिलकर पेड़ के पत्ते हटाए और बच्चे को सुरक्षित बाहर निकाला। बच्चा खुश होकर बोला, धन्यवाद चिंटू और दोस्तों। उस दिन से चिंटू गांव की हीरो बन गई। उसने समझा कि छोटी सी मदद भी बड़ी भी चीज़ बदल सकती है और इस तरह एक छोटी सी चिड़िया ने अपनी बहादुरी